आज बताने जा रहा हूँ उन लोगों को जो रात को खराटे मारते हैं, सोए सोए खराटे की आवाज़ करते हैं। भैया ये बड़ी खतरनाक बीमारी है, इसमें सांस रुक जाता है और जान जाने का भी डर रहता है। इसके लिए या तो लोग पैसे वाले होते हैं मशीन मंगवा लेते हैं, मगर उसकी आदत नहीं डालनी चाहिए। योगा में उसका इलाज है। सिंहासन करना है दब के। सिंहासन कैसे करना है? आपने पद्मासन में बैठ जाना है और ये बॉडी पूरी आगे रखनी है और जीभ पूरी बाहर निकालनी है और दोनों आईब्रो को देखना है, मगर सांस खींचना है। ये देख लो तरीका। पूरी जीभ नीचे रखनी, जीभ पूरी बाहर निकालनी है, आईब्रो को देखना है और सांस गर्जना मारनी है, सिंह गर्जना। देखो सांस खींचा, पाँच सात बार करना है, मगर जब तक है जान तब तक सांस छोड़ते ही रहना है। जब तक बंद ना हो सांस छोड़ते ही रहना है। 5-7 बार सुबह शाम रोज करना है। जिनको खराटे आते हैं, गला खराब, चलो सांस खींचो। एक तो ये हो गया। दूसरा उज्जाई, गला खराब के लिए उज्जाई। सांस खींच के ये थायराइड ग्लैंड से आवाज निकालनी है। और खांसी आएगी जिसको 2-3 बार, कोई डरने वाली बात नहीं है। सांस खींचा, होल्ड कर लेना, सांस नहीं लेना इसमें। ऊपर जाके राइट थंब दबा देना है, लेफ्ट से सारी गंदगी बाहर निकल जाएगी। यह उज्जाई थायराइड के लिए, सांस रुकना। चलो दोबारा करता हूँ, देखो। ऊपर राइट थंब दबा दो। 5-7 बार ये करना है, 5-7 बार वो करना है लगातार। वो गले की नसें टाइट कर लेनी है। और तीसरा है, इसका नाम है कपोल विकास शक्ति क्रिया। उंगलियां ऐसे रखनी है, सांस खींच के नाक बंद करना है, आंखों को फाड़ फाड़ कर देखना है और सांस को रोक के रखना है। देखा, सांस खींचा, इसको भी 5 बार करना है। मगर जब गाल फुलाओगे तो आंखें फाड़ फाड़ के देखनी है, गाल फूले रहने चाहिए। एक बार और दिखा देता हूँ। ये उंगलियां की सांस खींच के होल्ड करना है। सांस खींचा, ऊपर, सारा सांस बाहर निकालना है। जब तक बंदे का कर सकता है करेगा। इसका नाम है कपोल विकास शक्ति क्रिया। आंखें फाड़ फाड़ के खोल के देखनी है, आंखें को खोल के रखना है, फाड़ फाड़ के खोल के रखना है। और आई बाल को लेफ्ट राइट ऊपर नीचे करना है। वो गाल को फुला के रखने हैं। वो लास्ट वाला बता देता हूँ थायराइड के लिए। जो ये गले की थायराइड के लिए भस्त्रिका, ये एक्सेल करना है, ब्रीथ को एक्सेल करना है, जबरदस्ती करना है। 50-50 के 4 सेट ये।
पूरी ज़िंदगी मशीन लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, गला खराब नहीं होगा। देख लो, नाक से सांस छोड़ना ही छोड़ना है दोबारा। ये चारों चीजें गले के लिए हैं, सांस की दिक्कत नहीं होगी। और थोड़ा बहुत कपालभाति भी कर लिया करो। नाक से ब्रेथ छोड़नी है, कम से कम 300 बार करना है, कम से कम 300 बार नाक से ब्रेथ छोड़नी है। वो चौथा ये प्राणायाम, ये तो रोज करने ही करने हैं कपालभाति, वो उसके लिए है स्पेशल। लेफ्ट से लेना है, होल्ड करना है, राइट से छोड़ना है, राइट से लेना है, लेफ्ट से छोड़ना है, लेफ्ट से लेना है, राइट से छोड़ना है। 5 मिनट कपालभाति, 5 मिनट अनुलोम विलोम एवरी डे, क्योंकि ये कपालभाति के बाद ही करना है। इससे ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहेगा, हर चीज़ नॉर्मल रहेगी। आज के लिए इतना है, बाकी कल दिखाऊंगा।